बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। In the name of Allah, the Beneficent, the Merciful. औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हर्बलिस्ट बायोलॉजिस्ट डॉक्टर असलम चौधरी एक नई रिसर्च बेस्ड वीडियो लेकर आपकी खिदमत में हाज़िर है। नाज़रीन, आज का जो मौजू है वो बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है क्योंकि खुश्क सर्दी पड़ रही है और खुश्क सर्दी के साथ साथ ये नज़ला ज़ुकाम बच्चों में और बड़ों में हो रहा है। तो मैंने इस पे देखा कि आप इस पे एक वीडियो बना दी जाए ताकि नाज़रीन का इसमें बेनिफिट हो सके और नाज़रीन इससे फ़ायदा उठा सके। तो नाज़रीन, आज का जो मौजू है वो है कि कफ़ फॉर अडल्ट्स एंड एज वेल एज़ फॉर चिल्ड्रंस। नाज़रीन, ये ऐसे खांसी जिसके साथ अगर आपको बलगम के बगैर खांसी आ रही है, बार बार आ रही है, सीने में जलन हो रही है, सीना जकड़ा हुआ है, नज़ला है, ज़ुकाम है और इसके साथ साथ इसकी आपको सांस जो है वो प्रॉपर नहीं आ रहा, तो इसके लिए मैं आपको आज बेहतरीन किस्म का एक रेमेडी देने जा रहा हूँ जिससे इंशाल्लाह आपको और आपके बच्चे जो है स्पेशली सर्दियों के मौसम में महफूज रहेंगे और बॉडी इम्यूनिटी जो है वो स्ट्रांग रहेगी। तो नाज़रीन, आज का जो मौजू इसी के ऊपर है कि ड्राई कफ एंड फ्लू जो है उसके बारे में इंशाल्लाह हम बताएंगे आपको। नाज़रीन, इसमें आपने देखना ये है कि दो चीज़ें देखना है। मैं जो देखता हूँ कि लोग सुन लेते हैं लेकिन दूसरे के बेनिफिट के लिए उसको शेयर नहीं किया जाता वीडियो को। नाज़रीन, मैं जो लोग आज मेरे सब्सक्राइबर हैं तो उनके लिए उनसे रिक्वेस्ट है कि इसको फॉरवर्ड करें, इसको शेयर करें मैक्सिमम लोगों तक ताकि मैक्सिमम लोग इससे बेनिफिट उठा सकें। और ये भी एक आपका सदका जारिया होता है कि आप एक इस चीज़ का आपको बेनिफिट हो रहा है तो आप समझें किसी आपकी वजह से किसी और का बेनिफिट हो जाए तो ये आपकी नेकी होती है। तो नाज़रीन, जो नए नाज़रीन हमारे ये वीडियो को जो देख रहे हैं वो फौरी तौर पे मेरी वीडियो को सब्सक्राइब कर लें, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें, शेयर करें ताकि दूसरे लोग इससे बेनिफिट उठा सकें। सब्सक्राइब करने का नाज़रीन बेनिफिट आपको भी होगा कि आपको आइंदा आने वाली अच्छी इन्फॉर्मेशन जो है वो हम आपको मुफ्त में आपको प्रोवाइड करते हैं, अपनी एक्सपर्टीज़ आपसे शेयर करते हैं ताकि आप एलोपैथी के जो मेडिसिन्स हैं इसके साइड इफ़ेक्ट से बच सकें और मैक्सिमम आपको बेनिफिट भी हो सके, आप मुआशी तौर पे भी फ़ायदा हो, आपको माली तौर पे भी फ़ायदा हो और आप इसके साथ साथ आपको एलोपैथी की जो मेडिसिन हैं उसके साइड इफ़ेक्ट से भी आप बच जाएँ। क्योंकि एक मेडिसिन लेने के साथ साथ आपको बहुत सारे इसके साइड इफ़ेक्ट्स होते हैं जिसके साथ साथ इंसान बहुत सारी दूसरी बीमारियों में जकड़ जाता है। तो नाज़रीन, आज का नुस्खा जो है उसके बारे में आप ज़्यादा थोड़े से देख लें, उसको फिर मैं बनाने का तरीका बताऊंगा और इसमें लेना किस तरह से है और यूज़ कैसे करना है। नाज़रीन, इसमें दो तरीके हैं, एक तो अडल्ट्स के लिए मैं और बता रहा हूँ और इसके साथ साथ अगर बिल्कुल छोटे बच्चे हैं उनको प्रॉब्लम आ रहा है तो उसको भी मैं आखिर में इंशाल्लाह उसके बारे में भी बताऊँगा। तो वीडियो पूरी देखिएगा ताकि आपको पूरी इन्फॉर्मेशन मिल सके। तो नाज़रीन, इसके अज्जा जो हैं वो आपने अदरक लेना है, इसमें बिल्कुल छोटा सा पीस एक ले लें आप अदरक का और इससे नाज़रीन 2 लौंग ले लें आप। नाज़रीन, दालचीनी का बिल्कुल आपने छोटा सा एक टुकड़ा लेना है। जी आपको चीज़ें सारी नज़र आ रही हैं मेरे साइड पे, आपको हम दिखा भी रहे हैं साथ साथ। तो सारे इसमें सर नाज़रीन आपने मलट्ठी लेनी है, बिल्कुल छोटा सा पीस मलट्ठी मिल जाती है, पंसारी की दुकान से आप मिल जाती है। उसके नाज़रीन साथ साथ आपने सौंफ लेनी है, थोड़ी सी बड़ा चम्मच के ले लें और आपने छोटी इलायची जो है उसको लेना है। तो नाज़रीन, ये आपने इसमें चीज़ें लेनी है और साथ आपके हनी होना चाहिए, हनी शहद लेना है और नींबू आपने फ्रेश एक नींबू लेना है। तो नाज़रीन, ये इसके अज्जा हैं। आपने बनाना किस तरह से है, बनाने का तरीका इसको मैं बता देता हूँ। आपने 2 कप पानी के लेने हैं और उसको उबलने के लिए रख दें। जब उबलना शुरू हो जाए तो इसमें नाज़रीन आपने अदरक के छोटे से पीस 2 जो हैं काट के आपने डाल देने हैं और साथ साथ नाज़रीन इसके अंदर लौंग डाल दें आप, छोटा सा पीस आपने इसका दालचीनी का डाल देना है और नाज़रीन साथ ही इसके आपने थोड़ा सा बाद में 2 मिनट के बाद आपने इसकी आप मलट्ठी डाल देनी है
और नाज़रीन इसको पकने देना है। जब अच्छी तरह से पक जाए, जो वो पक रहा है, तो उसी तरह से साथ साथ इसके बाद आपने छोटी इलायची इसके अंदर मिक्स कर देनी है ताकि इसको और इसको नाज़रीन पकने देना है। और नाज़रीन पकना जब पक के 1 कप रह जाए तो 1 मिनट पहले आपने 1 छोटा चम्मच जो है नाज़रीन वो आपने सौंफ का इसमें डाल देना है। और सौंफ को डालने के बाद ज़्यादा इसको पकाना नहीं है। उसके बाद इसको आप उतार लें। उतारने के बाद इसको स्टेन करें। स्टेन करने के बाद नाज़रीन इसमें 1 बड़ा चम्मच जो है 1 कप के अंदर आपने हनी का डालना है और थोड़ा सा आपने आधा नींबू डालकर इसको मिक्स करें। मिक्स करने के बाद आपने इसको सुबह शाम इसको आप नोश करें। ये अगर बच्चा है तो बच्चे को आधा कप आप सुबह शाम दे सकते हैं। नाज़रीन ये इंशाल्लाह इससे आपकी जितनी भी आपकी कफ है, इस मतलब ड्राई कफ है या फिर आपकी प्रोडक्टिव कफ है, इसके साथ आपको नज़ला है, ज़ुकाम है, आपको सांस प्रॉपर नहीं आ रहा, आपकी बॉडी इम्यूनिटी कम हो रही है, तो नाज़रीन आप इससे ये इंशाल्लाह आप 3 से 4 दिन लेने से आपकी ये प्रॉब्लम जो हैं ये फ़ौरी तौर पे हल हो जाएंगे और खांसी से आपकी जान छूट जाएगी, आपकी इम्यूनिटी बढ़ जाएगी और आपके नोज़ खुल जाएगा, सांस प्रॉपर आना शुरू हो जाएगा और इसके साथ नज़ले से और ज़ुकाम से जान छूट जाएगी। और नाज़रीन इसके साथ अगर किसी लोग बहुत सारे लोगों के सोर थ्रोट होता है जिसमें गले में पेन शेन शुरू हो जाती है, तो ये पेन भी इससे इंशाल्लाह रिमूव हो जाएगी। तो नाज़रीन इससे भी आपकी जान छूट जाएगी। ये नाज़रीन इसमें आपने बहुत ही आसान नुस्खा है, इसको आप अगर यूज़ करें तो इंशाल्लाह घर की रेमेडी है और फ़ौरी तौर पे आपको किसी डॉक्टर के पास और किसी को एलोपैथी मेडिसिन लेने की ज़रूरत नहीं है। नाज़रीन इसके साथ साथ अगर कोई बहुत बच्चा जो है बहुत छोटा है, 1 साल का, 1.5 साल का है, 2 साल का है, तो उसमें अगर आप बच्चा छोटा है तो उसको आप ये कर सकते हैं कि एक आप नींबू का रस निकाल कर उसमें हनी मिक्स करके उसको नीम गर्म फार्म के अंदर उसको आप पिला सकते हैं और उससे उसकी खांसी और नज़ला ज़ुकाम जो है बेहतर हो जाएगा और वो सर्दियों के अंदर उसको दोबारा ये प्रॉब्लम नहीं होगा। नाज़रीन ये आपके लिए एक आसान सा की रेमेडी थी जो कि मैंने आपको शेयर की और सर्दियों के लिए तोहफ़ा है। नाज़रीन आप फ़ौरी तौर पे इसको शेयर करें और लाइक करें ताकि ये जब मैक्सिमम लोगों तक पहुंचेगी तो मैक्सिमम लोगों का इसमें बेनिफिट होता है। नाज़रीन जो मेरे चैनल को नए लोगों ने ज्वाइन किया है तो फ़ौरी तौर पे सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाली अच्छी अच्छी वीडियो आपको मिल सके। तो आने वाली वीडियो में हमारे इंशाल्लाह हम आपको ब्लड प्रेशर का फ़ौरी ब्लड प्रेशर जो है हाई हो जाता है उसमें लो करने का तरीका फ़ौरी तौर बताएँगे और साथ साथ आपको इंशाल्लाह इम्यूनिटी तेज़ करने का और साथ ही हम आपको एक और मसल्स का आज लोग जिनकी पेन होती है, मसल्स पेन्स होती है और साथ कैल्शियम की कमी होती है, जॉइंट पेन होता है, इसके बारे में इंशाल्लाह बहुत अच्छी वीडियो आने वाली हैं। लिहाजा जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और इस वीडियो को शेयर कर दें ताकि मैक्सिमम लोग इससे बेनिफिट उठा सकें और आइंदा आने वाली वीडियो से आप भी फ़ायदा उठा सकें। नाज़रीन आज के लिए इतना ही, इस दुआ के साथ कि अल्लाह तबारक तआला आपको और आपकी फ़ैमिली को खुश खुर्रम रखे। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।